बारिश भी बंद हो चुकी है। तो दोस्तों, मैं अपने घर पे आ चुकी हूँ। ये देखिए, यहाँ पे फूल खिले हुए हैं और ये मेरा घर है। आपको अपना घर दिखाती हूँ। ये देखिए, ऐसे घर देखने को बहुत कम मिलते हैं। ये देखिए, ऐसा घर देखने को अभी बहुत कम मिलते हैं। और ये दूसरी साइड है। ये रहा हमारा घर है। और ये देखिए, बारिश अभी भी हल्का हल्का बूंदाबांदी हो ही रही है। और ये देखिए, हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। मैं हूँ मीना और मेरा प्यार भरा प्रणाम। मेरे उत्तराखंड, मेरे पहाड़ में आप सभी का स्वागत है। और मैं जा रही हूँ अभी घास के लिए। तो हल्की हल्की बारिश हो रही लगता है। तो मैं आपको आज का मौसम दिखाती हूँ। ये देखिए दोस्तों, आज का मौसम कुछ इस तरह से है। अभी बारिश हुई थी तो बारिश की वजह से मौसम कुछ इस तरह से है। तो आप देख सकते हैं आज का मौसम। तो अभी आपने देखा होगा, सुबह हम जब बच्चों को छोड़ने गए हुए थे तो बारिश आ रही थी। और जैसे ही हम घर पहुँचे तो बारिश बिल्कुल बंद हो चुकी है। और अब फिर से हल्की हल्की बूंदाबांदी हो रही है। लगता है फिर से बारिश आने वाली है। तो मैं अभी जा रही हूँ घास के लिए। ये रही मेरी दांती। मुझे अभी यहाँ पे घास निकालना है। ये रहा घास। मैं यहाँ पे अभी घास निकालूंगी। और तो मैं निकालती हूँ अभी घास, फिर मिलती हूँ आपको थोड़ी देर में। अगर बारिश आ गई तो फिर घास कैसे निकालूंगी। तो मैं घास निकालते हुए फिर आपको मिलती हूँ थोड़ी देर में। बाय बाय। तो मैंने निकाल दिया है घास और ये है मेरी घास की गठरी। इसे लेकर मैं जा रही हूँ घर और घर जाके आपको मिलती हूँ। ओके, मैं मिलती हूँ आपको। हेलो गाइस, मैं घास लेके आ चुकी हूँ और अभी जा रही हूँ मैं अपने बच्चे को लेने। तो मैं चलेगी रोड पे और यहाँ से मुझे अभी आगे जाना है। काफ़ी दूर आ चुकी हूँ। तो मैं आपको दिखाती हूँ स्कूल। ये रहा है स्कूल। हमें बच्चों को लेने जाना है और मेरे साथ ये दो हैं। मैं जा रही हूँ अभी। मैं जा रही हूँ अभी खेत में दोबारा से दवाई मंडाई के लिए। और अभी बज रही है शाम की 4 बज चुके हैं और मैं अभी खेत में जा रही हूँ। तो देखते हैं खेत में क्या क्या हो रखा है। तो ये रहे हमारे खेत और यहाँ पे तो फिलहाल कुछ भी नहीं है। तो मैं चलती हूँ और भी ऊपर वाले खेत में। तो आप लोग देख रहे होंगे अभी मौसम कैसे हो रखा है। सुबह भी बारिश थी और दिन में अच्छी धूप खिली हुई थी और फिर शाम के टाइम पे से मौसम ऐसे ही बन रखा है। लगता है फिर से बारिश आने वाली है। तो फिर कल सुबह क्या पता बारिश आ जाए। अभी भी मौसम बन रखा है बारिश का। और मुझे कहा गया था कि मैं इसे काट के पेड़ पे रखूं, लेकिन ये पेड़ पे रखने लायक है नहीं।
मैं इसे काट के भैंस के लिए ले जा रही हूँ। ये घास के लिए हो जाएगा मेरा। ये देखिए बंदरों ने कैसे कर रखा है। यहाँ पे बंदरों ने पूरी घास भी खराब कर रखी है। और ये जो हमारे यहाँ पे ये देखो दाल वाल के पेड़ थे, ये सारी खराब कर रखी हैं। तो मैं इसे काट के घर ले जा रही हूँ। पेड़ पे रखूँगी तो ये पूरा बारिश की वजह से सड़ जाएगा और ये बाद में भी हमारे काम नहीं आएगा। तो इससे अच्छा मैं इसे अभी काट के घर ले जाऊँगी। और लगता है बारिश आने वाली है, ठंडी ठंडी हवा चल रही है। देखिए दोस्तों, अब देख रहे होंगे ठंडी हवा चल रही है, पेड़ हिल रहे हैं, ये देखिए। तो मैं आज अपना वीडियो यहीं पे ख़त्म करती हूँ और मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। मैं आपको मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में। तब तक के लिए मेरे साथ बने रहिएगा और मैं आपके साथ जल्दी अपनी नेक्स्ट वीडियो शेयर करूँगी। तो बाय बाय दोस्तों, मिलती हूँ फिर नई वीडियो में। बाय।